वेलकम वेलकम नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यहाँ पर एक ब्रांड न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो में। आज अनबॉक्सिंग के लिए हमारे पास में टेक्नो का स्पार्क गो 3 प्रो आ चुका है, जिसकी डिटेल में हम आज की इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करेंगे। इसके फर्स्ट लुक्स, स्पेसिफिकेशंस, प्राइसिंग, कैमरास वगैरह के बारे में दोस्तों डिटेल में आज की इस वीडियो में सब कुछ हम बात करने वाले हैं। आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है, वीडियो आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। सो क्विकली चलिए दोस्तों स्मार्टफोन के बॉक्स को सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। तो अपने स्मार्टफोन बॉक्स को ओपन कर लिया, सबसे पहले इसको हटाएंगे एक बार के लिए। आगे हमें देखने को मिल जाएगा अपना स्मार्टफोन टेक्नो स्पार्क गो 3 प्रो। इसको बाहर निकाल कर साइड में रखेंगे। एक आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंटेशन, इसके ऊपर 12 मंथ्स वारंटी कार्ड, टेक्नो की ब्रांडिंग मिलेगी। इसको क्विकली एक बार साइड में रखते हैं। यहाँ पर एक पेपर ट्रे होगी, इसको रिमूव करेंगे। बॉक्स के अंदर सिम इंजेक्टर टूल मिलेगा, टाइप ए टू टाइप सी केबल देखने को मिल जाएगी। इन आइटम्स को रिमूव करने के बाद यहाँ पर चार्जर जो है ये भी बात कर लेते हैं। तो ये चार्जर आपको 18 वोल्ट्स का देखने को मिलेगा। इसको क्विकली रिमूव करेंगे, अपने लेकर आएंगे स्मार्टफोन को। बिना किसी देरी के इसको पॉलीथीन से बाहर निकालेंगे एंड बात करेंगे बिना किसी देरी के स्मार्टफोन के कुछ यहाँ पर लुक्स वगैरह की। तो दोस्तों देख सकते हो अपने टेक्नो स्पार्क गो 3 प्रो के लुक्स आपको कुछ इस तरीके के देखने को मिल जाएंगे। स्मार्टफोन में आपको ड्यूल रेयर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। स्मार्टफोन में एलईडी फ्लैश होने वाली है। डिसेंट लुक्स होंगे। आपको स्मार्टफोन के लुक्स कैसे लगे हैं लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। स्पेसिफिकेशंस वगैरह की बात करें तो आउट ऑफ द बॉक्स एंड्रॉइड वर्जन आपको देखने को मिल जाएगा इस स्मार्टफोन में 15। यहाँ पर अपग्रेडेबल होगा एंड्रॉइड 16 में। स्मार्टफोन में आपको यूनिसॉक का T7250 चिपसेट मिलेगा। 4GB रैम, 64GB इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिलेगी। डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड स्लॉट अप टू 1 TB तक का होगा। स्मार्टफोन में आपको 5G कनेक्टिविटी नहीं मिलने वाली है, IR ब्लास्टर होगा। फाइनली दोस्तों ये देख सकते हो अपने स्मार्टफोन की डिस्प्ले, जो कि यहाँ पर पंच होल डिस्प्ले होगी 6.74 इंचेस की IPS डिस्प्ले 260 ppi के साथ में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलेगी। यहाँ पर आपको स्मार्टफोन में साइड में पावर बटन में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। यूनिसॉक का यहाँ पर चिपसेट होगा, जो कि यहाँ पर डिसेंट में बोलूंगा 13 मेगापिक्सल्स का रेयर कैमरा होगा। 8 मेगापिक्सल्स की सेल्फी होने वाली। स्मार्टफोन में IR ब्लास्टर मिलेगा। 5000 mAh की बैटरी 15 वोल्ट चार्जिंग के साथ में मिल जाएगा ये स्मार्टफोन में। तो कैसा लगा है स्मार्टफोन, कमेंट सेक्शन में डिटेल में अपनी राय दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही दोस्तों। बाय बाय गाइस।